हमारे नदी की तरफ ले जाता हूँ। मैं आपको नदी का नज़ारा भी दिखा देते हूँ एक बार। हमारे नदी के ऊपर भी धुंध कम छाई हुई है। ये हमारे छोटा मोटा झरना है। अब आप देख सकते हो कि अब मैं आपको नदी की तरफ ले जाता हूँ। नदी की तरफ हम आ चुके हैं। अब मैं आपको नदी का नज़ारा दिखाता हूँ। आप एक बार नदी का नज़ारा देखिए कितना शानदार है। तो आपने देखा ना कि हमारी गाँव की तरफ धुंध कैसी होती है।